हाँ तो बच्चों हम देख रहे थे कि चाइना वॉल है ना, तो इन्होंने ये वॉल ना बहुत बड़ा बहुत टॉल वॉल बनाया ताकि दे शुड बी सेफ फ्रॉम द नॉर्थन साइड, नॉट द वार विच द पीपल दोज हु वर इन द नॉर्थन साइड ऑफ द चाइना, दे वॉन्ट टू बी सेफ फ्रॉम देम. ओके, फॉर दैट पर्पज दे हैव मेड दिस हाइएस्ट वॉल. ओके, देखिए इसे 5वीं शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर 16वीं शताब्दी तक बनवाया. सो 5वीं शताब्दी फ्रॉम 5th सेंचुरी ईस्ट बीसी, 5th BC सेंचुरी, एंड इट इज मेड टिल 16th BC, 16th BC सेंचुरी. ठीक है, तब इतना समय लगा कि इन्होंने ये वॉल बना के खत्म किया. ठीक है, बहुत सारा साल सालों वर्षों में इन्होंने ये वॉल बनाया. और देखिए चीन की यह महान दीवार 2300 से अधिक साल पुरानी है. दिस इज सो वेरी ओल्ड, वेरी ओल्ड, नियरली 2300 ओल्ड वॉल. इट इज ओल्ड नाउ. ओके, 2300 ओल्डन वॉल. See, when we see from the space, when we see from the space, this wall is visible. This wall is visible. See ये wall देखे यहाँ पर, है ना? When we see from the, जब हम space से इसे देखेंगे तो ये wall हमें बहुत अच्छी तरह से दिखाई देता है. Even from the moon, it is said that it is visible. It is visible from the moon also. Okay, next हम कहाँ जाने वाले हैं? कहाँ जाएं? साउथ अमेरिका चले. साउथ अमेरिका में हमें क्या देखना है? मैप कहाँ गया? साउथ अमेरिका. ओके, साउथ अमेरिका का मैप कहीं गायब हो गया. मैप मैप कहाँ हो? पता नहीं. ओके, देखते हैं. ओके बच्चों, नेक्स्ट हम देखने जा रहे हैं मच्छू पिच्छू. हाँ, ओके देखें, ये है, ये आके ना साउथ अमेरिका में है, साउथ अमेरिका में है मच्चू पिच्चू. मच्चू पिच्चू पुरानी चोटी, चोटी मीन्स द माउंटेन, चोटी इज माउंटेन, दक्षिण अमेरिकी देश पेरू से स्थित है. दिस इज सिचुएटेड इन द पेरू इन साउथ अमेरिका. ओके, एंड सो वेरी टॉल माउंटेन. And there is many much more information regarding this Machu Picchu. This is constructed by the Inca. Inca is one of the community. One of the community. Inca. Inca is one of the community. ये community लोगों ने ना, इनका community लोगों ने इसे बहुत शीघ्र ही बना लिया था इस शहर को. They made the city in very fast, very fastly they made the city and this is said that as fast as they made, constructed, made this city, the even the very short in the very short period they have just vacated this place. The time which they have taken to construct this city, they vacated that place, even not even taken that much of time. Though very soon they have vacated this place. No one knows the reason behind that. But it is the city, very far city. This is made by the Inca communities and स्थित एक कोलंबस पूर्व युग इनका सभ्यता से संबंधित ऐतिहासिक स्थल है. दिस इज द हिस्टोरिकल प्लेस. कोलंबस पूर्व, बिफोर द कोलंबस, बिफोर द पीरियड ऑफ अ कोलंबस, दिस इज मेड. And it is said that no, the Inca people, the ruler who ruled here, when he have some work in his palace, after in his state, after the completion of that work, he used to give the punishment to the, not punishment, he hanging punishment to the people, those who have worked over there, those who completed, after the completion he made them to die.
ही हैव किल्ड देम, द रूलर किल्ड देम. ओके, द इनका पीपल, द इनका पीपल, इट इज सेड दैट मच मोर डेड बॉडीज वेर फाउंड, हैज बीन फाउंडेड ओवर देयर. सो व्हाट ही हैज, व्हाट ही विल डू आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ हिज वर्क, ही विल किल दैट पर्सन. Likewise, so much of people dead body and the animals dead body was also there, and that's why, what is the reason, I don't know, they have vacated this place. After that Inca community, there came one more community. So after the Inca community, there came Arumbaba community. They also, as soon as they came, and they vacated that place. Okay, and that place, what is the reason behind that, we don't know, but this place, the people never stayed there. Okay, even now this has become a historical place, and many of the people come here to visit this place. See, यह समुद्र तल से 2430 मीटर की ऊंचाई पर अरुम्बाम्बा घाटी, जिसमें से अरुम्बाबा नदी बहती है, के ऊपर एक पहाड़ पर स्थित है. सो दिस इज सिचुएटेड बिलो द लैंड. फ्रॉम द लैंड इट इज हाइट, इट्स हाइट इज 2430 मीटर हाई. इट इज सिचुएटेड देयर, and there Arumbaba Nadi, there is one river, its name is also Arumbaba, that river flows over there, and it is situated in the Arumbaba Ghati. This is Ghati, this place is a Ghati, Arumbaba, this place Arumbaba Ghati. See the picture, it's looking like a man's head, isn't it? That mountain, it's very unique over there. So they all visit over there to see this place. Okay, next hum kahan jane wale hain? Hum aa gaye hain Rome par. Kahan hai Rome? Rome mein kya hai? The Roman Colosseum. Dekhiye world map mein Rome yahan par hai. वर्ल्ड मैप में रोम यहाँ पर है, और ये है रोम का मैप. रोम में हम देखने जा रहे हैं कोलोसियम. चलें, कोलोसियम देखने चलें. वेरी गुड, चलो चलते हैं. देखिए ये है कोलोसियम. दीज आर ऑल द न्यू सेवन वंडर्स. ओके, कोलोसियम इन हिंदी, कोलोसियम इटली के रोम नगर में स्थित रोमन साम्राज्य का सबसे बड़ा एलिप्टिकल एम्फीथिएटर है. दिस इज द थिएटर, एलिप्टिकल एम्फीथिएटर, एंड इट इज सिचुएटेड इन द रोमन साम्राज्य का सबसे बड़ा. दिस इज रोमन साम्राज्य, साम्राज्य द रूलिंग, द रूलिंग रोमन रूल, व्हेन द रोमन रूल्ड ओवर देयर, दिस इज द वेरी बिग थिंग विच वॉज सिचुएटेड इन दैट प्लेस. ओके, एंड दिस इज द थिएटर, दिस इज द थिएटर. Have they watched the movie over there on that day and all? There is no movies. Okay, movies now only started. Then what for theater would be? See, this is the place. See, inside the theater, और यहाँ पर हर साल लगभग 4.2 million पर्यटक हर साल आते हैं. पर्यटक, travelers. पर्यटक means travelers. 4.2 million people were come to visit over there every year. And यहाँ पर क्या होता है, दिस प्लेस नो, यू कैन से देर वुड बी अ फाइट, देर वुड बी अ फाइटिंग और फाइटिंग विद द एनिमल्स. देर ऑल्सो वी कैन फाइंड मेनी डेड बॉडीज ऑफ एनिमल्स एंड द फाइटर्स, दोज हु केम टू फाइट ओवर देयर, एंड द पीपल दे विल सिट ओवर हियर टू वॉच दिस फाइटिंग. दिस फॉर दिस पर्पज ओनली द थिएटर वुड बी देयर, नॉट टू सी द मूवीज एंड ऑल. ओके, देखिए रोम के इस अजूबे के बारे में बता दें कि इसका निर्माण 70 से 72 ईस्वी में मध्य में शुरू हुई थी. सो दिस वॉज मेड टू कंस्ट्रक्ट 70 टू 72 ईस्वी. ओके, इन दैट सेंचुरी दे हैव स्टार्टेड टू कंस्ट्रक्ट दिस,
एंड दिस इज द वन ऑफ द सेवन वंडर्स एंड इसका निर्माण अजूबे के बारे में. ओके दिस इज सेवन वंडर्स. ओके कैन यू सी दिस, सी दिस वेरी वेरी बिग स्टेज ओवर हियर, है ना, बहुत बड़ा स्टेज है यहाँ पर, ठीक है, जिसको 18th ईस्वी में इसको सम्राट टाइटस द्वारा पूरा किया गया. सो द रूलर टाइटस व्हेन ही केम इन द 18th सेंचुरी ही कंप्लीटेड दिस थिएटर, ही कंप्लीटेड दिस थिएटर. ठीक है, हो गया. चलो बच्चों नेक्स्ट कहाँ चलें, साउथ अमेरिका आ गए हम. साउथ अमेरिका ब्राजील में है. ब्राजील में क्या देखने जा रहे हैं, ये रहा यहाँ हम जा रहे हैं, ये है ब्राजील, येलो कलर ब्राजील है ना, ये हम देखने जा रहे हैं. क्या है ये, देखें क्या है ये, ओ क्रिस्ट द रेडीमर, क्रिस्ट द रेडीमर, क्रिस्टो रेडेंटर, ब्राजील के रियो डी जेनेरो में स्थापित ईसा मसीह की एक प्रतिमा है. दिस इज वन ऑफ द टॉलेस्ट टॉलेस्ट स्टैचू ऑफ ईसा मसीह, ईसा मसीह मीन्स जीसस क्रिस्ट, वन ऑफ द टॉलेस्ट स्टैचू सिचुएटेड इन द रियो डी जेनेरो, रियो डी जेनेरो इन ब्राजील. ठीक है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आर्ट डेको स्टैचू माना जाता है. दिस इज द सेकेंड स्टैचू, द बिगेस्ट टॉलेस्ट सेकेंड स्टैचू ऑफ आर्ट डेको, दिस इज फेमस. ओके हियर ऑल्सो मिलियन ऑफ पीपल कम टू विजिट दिस स्टैचू, इट्स अ वेरी टॉलेस्ट स्टैचू. और राजस्थान में हमारे वल्लभ भाई पटेल का एक स्टैचू है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल का स्टैचू, दैट इज द फर्स्ट टॉलेस्ट स्टैचू इन द वर्ल्ड. ओके यह प्रतिमा आधार सहित 39.6 मीटर लंबी, दैट इज 130 फीट लंबी टॉल और 30 मीटर 98 फीट ब्रॉड. दिस स्टैचू इज 130 फीट टॉल and 98 feet broad. देखिए ऊपर से कैसे दिख रहा, वाओ एरोप्लेन से नीचे नीचे देखो कैसा दिख रहा है, देख रहे हैं, वाओ बहुत अच्छा है ना, झांक के देखो, हुआ सिटिंग इन द विंडो साइड इन एरोप्लेन, कम ऑन सी सी एट डाउन, वाओ रेडीमेड का स्टैचू देखो जीसस क्रिस्ट का, अच्छा दिख रहा है. ओके चलें हम, अभी हम कहाँ जा रहे हैं, नेक्स्ट बच्चों हम कहाँ जा रहे हैं, पेट्रा, पेट्रा देखने चलें, आओ देखते हैं पेट्रा, देखो जॉर्डन, जॉर्डन पेट्रा यहाँ पर है वर्ल्ड मैप में, ये है जॉर्डन पेट्रा, देखो जॉर्डन का है ये स्टेट और यहाँ पर पेट्रा स्थित है. पेट्रा मालूम है आपको क्या है, देखते हैं, चलो देखें क्या पेट्रा, यूनानी के प्रांत में स्थित एक ऐतिहासिक नगरी है. दिस इज वन हिस्टोरिकल नगरी, नगर मीन्स सिटी, पेट्रा दिस इज यूनानी, द यूनानी लोग है ना, द पीपल ऑफ यूनान, सो इन दैट पीरियड पेट्रा इट वॉज देयर एंड इट इज अ हिस्टोरिकल सिटी. यह अपने आधे निर्मित और आधी चट्टान में तराशे जाने के लिए प्रसिद्ध है. दिस इज फेमस बिकॉज दिस इज मेड मेड बाय अ बिग माउंटेन, इन द माउंटेन इट्सेल्फ इट इज कंस्ट्रक्टेड, इन द वेरी बिग माउंटेन इट्सेल्फ इट इज कंस्ट्रक्टेड एंड आधी चट्टान दैट्स मेड हाफ, आधी मीन्स हाफ, हाफ चट्टान में तराशे जाने वाले हैं. In the half of the mountain it is constructed. So this is a Petra. Okay, माँ समझ में आ रहा है क्या आपको? Petra लाल चौटियों से घिरा हुआ, जिसके वजह से इसका रंग लाल है. This is in the center place, and then around it there was a red mountains, and because the reflection of that mountains only, this is looking red.